में खराटे भरना एक आम सी बात है, ताहम अगर ये कैफियत ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ जाए तो नुकसानदेह साबित हो सकती है। इस कैफियत को ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया कहा जाता है और यह काबिल इलाज है। स्लीप एपनिया की जांच के लिए हिंदुस्तान में पहली मर्तबा एक नई तकनीक एपनियोग्राफ मुतारिफ़ करवाई गई, जिसे प्रोफेसर मैग्नेट फिनेराम ने डिज़ाइन किया है। इस तकनीक से हैदराबाद में वाक़े माँ ईएनटी हॉस्पिटल में 56वें वर्कशॉप के ज़रिए डॉक्टरों को रोशीनास करवाया गया। कराटे लेना आम बात है, परंतु कुछ लोग कराटे लेते समय श्वास लेना रोक देते। वो 10 सेकंड्स के ऊपर श्वास लेना रोक दिया तो उनको खून में ऑक्सीजन का कमी हो जाता है। उससे दिमाग और दिल का बहुत नुकसान होता है। इससे इनको बीपी आने का रिस्क रहता है, शुगर आ सकता है, शुगर का बीमारी आ सकता है, और दिन में काम करने के समय बहुत इरिटेट हो जाते हैं और बिजनेस में या उनका काम में सही डिसीजन नहीं ले पाते। इसको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया बोलते हैं। यह बीमारी को क्यों आ रहा है वो पकड़ने के लिए अभी तक कोई टेस्ट नहीं है, हमारे पास जांच नहीं है। ये श्वास लेने का रास्ता में कुछ ब्लॉकेज होने से ये बीमारी आता है। ऐसे ये ब्लॉकेज कहाँ है वो पकड़ने के लिए अभी हमारा जो टेस्ट अभी नया लॉन्च किया था, एपनियोग्राफी यूज़ होता है। इससे श्वास लेने के रास्ते में अवरोध कहाँ है वो पकड़ के उसका सही इलाज कर सकते हैं। तो ये टेस्ट अगर कोई सो रहा होता है जब भी कर सकते हैं या होशियार? सोने के समय ही ये टेस्ट करना पड़ता है। सोने के समय ही ये टेस्ट करना पड़ता है, क्योंकि जब जगे हुए उस समय उनको कोई श्वास को कोई तकलीफ़ नहीं रहता, आवाज़ नहीं आता। सोने के समय आवाज़ आता है, क्योंकि सोने के समय जो श्वास का रास्ता में अवरोध शुरू होता है। तो आपके मुताबिक जिसको भी कराटे लेने की आदत है, हाँ, उन्हें इसका ट्रीटमेंट कराना चाहिए? नहीं, हर कराटे को ट्रीटमेंट लेने का ज़रूरत नहीं है। मैंने पहले बताया 6 घंटे का नींद में 1-2 घंटा कराटे लेना आम बात है, उसमें कोई बीमारी नहीं है। बट कराटे लेते समय श्वास रोकते तब बीमारी शुरू होता है। श्वास रोकने से क्या होता है, ऑक्सीजन का कमी होता है। ऑक्सीजन का कमी होने से दिल और दिमाग के ऊपर बहुत बुरी असर पड़ता है। जी सर, एक पेशेंट को कैसा पता चलेगा कि उसे ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया है या नहीं? तो वेरी गुड क्वेश्चन, वेरी गुड क्वेश्चन। जिसको सुबह उठने के बाद 6 घंटा सोने के बाद भी नींद का मन करता है, सुबह उठने के बाद सिरदर्द आता है, बीपी शुगर कंट्रोल नहीं होता है, दवाई से कंट्रोल नहीं होता, स्नोरिंग कराटे ज़्यादा है, ऐसा व्यक्तियों को ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया है या नहीं देखना पड़ता है। इनको कभी कभी बहुत लोगों को देखते हम ऐसा बैठे बैठे नींद में चले जाते हैं, अनजाने चले जाते हैं। उसको उठाओ तो बोलता है ठीक है मैं ठीक हूँ, मैं तो सोया नहीं बोलते, बट इनफैक्ट दे आर स्लीपिंग। सो दिस इज, कुछ लोग ट्रैफिक सिग्नल में गाड़ी को रोक के भी नींद में चले जाते हैं। इसको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, सीवियर ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया बोलते हैं। ऐसा मरीजों को ये जांच करना ज़रूरत है। तो ये एसेंशियली रात में ही होता है टेस्ट? रात में ही होता है टेस्ट, ये रात में ही होता है। नींद में इधर आके ये लैब रहता है, लैब में एक रात को सोना पड़ता है। ये मशीन लगाते, उठने के बाद वो उसमें अंदर माइक्रोचिप रहता है, उसको कंप्यूटर में डाल के उसको पूरा रात को क्या हुआ, इसका ऑक्सीजन कैसा है, ब्रीथिंग कितने बार बंद हो गया, वो सब स्टडी करते हैं। सर, बाद लोगों का ऐसा कंडीशन होता है कि घर के अलावा कहीं बाहर नींद नहीं आती, तो अगर आपके पास आएँ और जो है उन्हें नींद ना लगे तो कैसे पता चलेगा? हाँ, ये मरीजों को घर या गाड़ी या सिनेमा हॉल कोई भी चीज़ कोई भी जगह में वो सो जाते हैं। अच्छा, हाँ, इसलिए वो प्रॉब्लम नहीं है। तो ये टेस्ट का क्या कॉस्ट रहता है सर? अभी आया इक्विपमेंट, कास्ट अभी तक डिसाइड नहीं हुआ, शायद करीबन 10-12 हज़ार तक
होगा शायद। ओके। और फिर अगर किसी को स्लीप एपनिया का कंडीशन पाया गया तो क्या इसका प्रोसीजर नॉन इन्वेजिव रहेगा या इन्वेजिव रहेगा? अगर कुछ मरीजों को सिर्फ गर्दन में ज़्यादा फैट रहने से ये प्रॉब्लम आता है, उनको हम ये सलाह देते कि उनका वज़न कम करने के लिए, थोड़ा सा फैट निकालने के लिए। कुछ लोगों को मुंह से श्वास का, आवाज़ का पेटी तक कोई ना कोई रास्ता में कोई रुकावट होता है। कौन सी रुकावट है देख के उसका इलाज करना पड़ता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर टॉन्सिल्स बहुत बड़ा है, टॉन्सिल्स निकालना पड़ता है। अगर उसमें इन्फेक्शन ज़्यादा है तो दवाई से भी ठीक होने का चांसेस रहता है। ऐसा ही एपिग्लॉटिस बोलते हैं एक, ये आवाज़ का पेटी के ऊपर एक लिड जैसा रहता है, एक कवर जैसा रहता है। अगर वो बहुत बड़ा है, उसको ठीक करने के लिए एक माइनर ऑपरेशन करना पड़ता है। ऐसा रुकावट कहाँ है उसका हिसाब से इलाज डिसाइड होता है। ओके। आपने बताया कि इक्विपमेंट नया है, अभी आया है, तो आपके पास टेक्निकल नो हाउ, एकदम एक्सपर्टीज़ है मौजूद? यस, वी हैव इट, वी ऑलरेडी गॉट ट्रेंड। हमें ये ट्रेनिंग पहले मिल चुका था, बट इंडिया में नहीं मिलता था, अभी मिल रहा है। आपका नाम सर? डॉक्टर मेघनाथ। ओके, थैंक यू सो मच। ये थे डॉक्टर मेघनाथ साहब माँ ENT हॉस्पिटल के। ये बता रहे थे कि सोने के दौरान थोड़ा बहुत अगर खराटे मारे तो ये आम बात है, मगर सारी नींद अगर खराटे मार रहे हैं और नींद से जागने के बाद फ्रेश महसूस नहीं कर रहे हैं, BP बढ़ा हुआ है, शुगर बढ़ी हुई है, कंट्रोल नहीं हो रहा है दवाओं से भी, तो उन्हें जो है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया है, उन्हें टेस्ट करवाना चाहिए, उसका इलाज करवाना चाहिए। कैमरा पर्सन मोहम्मद सलीम के साथ मैं मोहम्मद अमजद अली, BBN न्यूज़ के लिए।